ਅੱਜ ਹੀ ਡਾਊਟਨੈਟ ਐਪ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰੋ। ਡਾਊਟਨੈਟ 'ਤੇ ਹੋਣਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ 6ਵੀਂ ਤੋਂ 12ਵੀਂ ਕਲਾਸ ਦੇ ਮੈਥ, ਫਿਜ਼ਿਕਸ, ਕੈਮਿਸਟਰੀ ਅਤੇ ਬਾਇਓਲੋਜੀ ਦੇ ਡਾਊਟਸ ਦਾ ਸਫਾਇਆ, ਉਹ ਵੀ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ। ਬਸ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਦੀ ਫੋਟੋ ਖਿੱਚੋ, ਉਸਨੂੰ ਕ੍ਰੋਪ ਕਰੋ ਅਤੇ ਤੁਰੰਤ ਵੀਡੀਓ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਪਾਓ। ਅਤੇ ਅਜਿਹੇ ਹੀ ਹੋਰ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਣ ਲਈ ਡਾਊਟਨੈਟ ਪੰਜਾਬੀ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ। Our question is, the following data gives the distribution of total monthly household expenditure of 200 families of a village. Find the modal monthly expenditure of the families. Also find the mean monthly expenditure. इस क्वेश्चन में अपन ने की दिता हुआ है, कहंदे कि अपन ने फाइंड आउट की करना है, एक चार्ट दिता है, एक्सपेंडिचर दिते हुए हैं ते नंबर ऑफ फैमिलीज दिते हुए हैं, ठीक है। इना इस टेबल तो अपन की फाइंड आउट करना है मॉडल, ठीक है, मॉड करना है, ते अपन होर की फाइंड आउट करना है मेन करना है, ठीक है। किन्नी फैमिलीज का दिता हुआ एक्सपेंडिचर, 200 फैमिलीज का, ठीक है। तो सब तो पहले अपन मेन कर लांगे, मेन लिए अपन एक टेबल बनाना पेगा, तो आप बनावांगे इदा टेबल एक्सपेंडिचर का, ठीक है। एक्सपेंडिचर दे विच अपन की दिता गया है 1000 to 1500, ते दैन 1500 to 2000, 2000 to 2500, 2500 to 3000, 3000 to 3500, ठीक है। ये अपना टेबल एक्सपेंडिचर का मेन वास्ते अपा बना रहे हैं, ठीक है। 4000 to 4500, 4500 to 5000, ठीक है। तो अपा इत्थे एक लाइन ड्रॉ कर लांगे, ठीक है, ताकि अपन ने पूरा स्पेसिफाई अलग अलग हो जाए, ठीक है। तो एक लाइन ड्रॉ होगी, देन नेक्स्ट स्टेप अपना की होएगा, इत्थे की लिखना एक्सपेंडिचर तो बाद कॉलम केड़ा, नंबर ऑफ फैमिलीज, नंबर ऑफ फैमिलीज, ठीक है। नंबर ऑफ फैमिलीज मतलब FY दिता हुआ, अपन फ्रीक्वेंसी दिती हुई है, वो किन्नी दिती है, 24, 40, 33, 28, 30, 22, 16 ते 7। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਫਾਈਂਡ ਆਊਟ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਮੀਨ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਮੀਨ ਵਾਸਤੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕੁਝ ਚਾਹੀਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਟੇਬਲਸ ਬਣਾਵਾਂਗੇ, ਜੋ ਜੋ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਐਦਾਂ ਲਾਈਨ ਡਰਾ ਕਰਕੇ ਦੈਨ ਨੈਕਸਟ ਸਟੈਪ ਆਪਣਾ ਹੁਣ ਕੀ ਹੋਏਗਾ, ਨੈਕਸਟ ਟੇਬਲ ਬਣਾਉਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਨੈਕਸਟ ਟੇਬਲ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਕੀ ਆ ਜਾਏਗਾ, XI। XI ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਡਿਫਰੈਂਸ ਹੈ, ਮਤਲਬ 1000 plus 1500 upon 2, ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਐਵਰੇਜ ਆ ਜਾਏਗਾ। ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਪਲੱਸ ਕਰਕੇ ਕਿੰਨਾ ਆਏਗਾ, 2500 divided by 2 is equal to 1250, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਇਹ ਸਭ ਦਾ ਹੀ ਐਵੇਂ ਮਤਲਬ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਪਲੱਸ ਕਰਕੇ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਨਾ, ਐਵਰੇਜ ਕੱਢਣਾ ਇੱਕ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਹੀ ਟੇਬਲ ਵਿੱਚ ਐਦਾਂ ਕੱਢਣਾ, ਤਾਂ ਐਕਸ ਹੀ ਆਪਣਾ ਐਵੇਂ ਆ ਜਾਏਗਾ। ਤਾਂ ਇਦਾਂ ਕਿੰਨਾ ਆ ਜਾਏਗਾ, 1250, ਨੈਕਸਟ ਦਾ 1750, ਦੈਨ 2250, 2750, 3250, 3750, 4250 ਤੇ 4750, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ ਆਪਣਾ ਕੀ ਆ ਜਾਏਗਾ, XI, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਨੈਕਸਟ ਆਪਣਾ ਕੀ ਹੋਏਗਾ, ਨੈਕਸਟ ਸਟੈਪ ਟੇਬਲ ਇੱਕ ਹੋਰ ਆਪਾਂ ਬਣਾਉਣਾ, ਇੱਕ ਹੋਰ ਲਾਈਨ ਦਾ, ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆ ਜਾਏਗਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, DI। ਤਾਂ ਆਪਾਂ DI ਕਿਵੇਂ ਕੱਢਾਂਗੇ, DI ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ XI ਮਾਈਨਸ A ਅਪੋਨ ਕੀ ਆ ਜਾਏਗਾ, H, ਠੀਕ ਹੈ, H ਆ ਜਾਏਗਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ। ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਇਹ ਦੇਖਣਾ ਵੀ A ਕਿਹਨੂੰ ਲੈਟ ਕਰੀਏ, ਇਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਿਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲੈਂਦੇ ਆਪਾਂ, XI ਵਿੱਚੋਂ, ਅਸਿਊਮਡ ਮੀਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕੁਛ ਵੀ ਆਪਾਂ ਇਸ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਅਸਿਊਮਡ ਮੀਨ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਸ ਵਿੱਚ ਅਸਿਊਮਡ ਮੀਨ ਕਿਹਨੂੰ ਲੈ ਰਹੀ ਹਾਂ, 2750, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਲੈਟ ਕਰ ਲਿਆ, A। ਇਸ ਚੋਂ ਕੀ ਕਰਨਾ, DI ਨੂੰ ਕੱਢਣ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਕਰਨਾ, XI ਨੂੰ ਮਾਈਨਸ ਕਰਨਾ, XI ਨੂੰ ਇਸ ਚੋਂ ਮਾਈਨਸ ਕਰਨਾ। ਤਾਂ 1250 ਮਾਈਨਸ ਕਿੰਨਾ ਹੋਏਗਾ, 2750 ਡਿਵਾਈਡ ਬਾਈ ਕੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, H। H ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਡਿਫਰੈਂਸ, ਡਿਫਰੈਂਸ ਕਿੰਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ, ਦੇਖੋ 1000 minus 1500 is equal to 500, ਇਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੈ, H, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ H ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆ ਗਿਆ, ਮਤਲਬ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਡਿਫਰੈਂਸ ਸੇਮ ਹੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ, H, 500। ਤਾਂ DI ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਕੱਢਾਂਗੇ, XI ਮਾਈਨਸ A। XI ਕਿੰਨਾ, 1250 ਮਾਈਨਸ A ਕਿੰਨਾ, 2750 ਡਿਵਾਈਡ ਬਾਈ 500। ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨਾ ਆ ਜਾਏਗਾ, ਮਾਈਨਸ ਕਰਕੇ 3, ਇਹਦਾ ਕਿੰਨਾ ਆ ਜਾਏਗਾ, -2 -1 0 1 2 3 4, ਠੀਕ ਹੈ। ਦੈਨ ਨੈਕਸਟ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਫੇਰ ਲਾਈਨ ਡਰਾ ਕਰਾਂਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਟੇਬਲ ਬਣਨਾ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਕੀ ਆਏਗਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ,
एफ आई डी आई, एफ आई डीआई का मल्टीप्लीकेशन, एफ आई कि आ वाली लाइन है, एफ आई डी आई अपनी ए है, इन्होंने दोनों की करना मल्टीप्लाई, जो साइन है ही लिखना है। ठीक है, तब कि आ जाएगा माइनस 72 माइनस 80 माइनस 33 जीरो 33 44 48 28। ठीक है, ये अपने को आ गया एफ आई डी आई। हूँ आप करेंगे कैलकुलेट। ठीक है, अपने को आंसर इतने ही शो होएगा तो आप इन कैलकुलेट कर लेंगे। ठीक है, तो कि बनेगा प्लस माइनस करके, माइनस करके अपने को आ रहा 185 तो प्लस करके कि आ रहा 150, तो यदि कैलकुलेशन करके अपने को आ रहा माइनस 35। ये अपना कि आ गया एफ आई डी आई, बट अपन एफ आई भी पता होना चाहिए टोटल कि एफ आई का टोटल है 200। ठीक है, हूँ आप मीन कैलकुलेट करा, अपने को टेबल बन गया। हूँ मीन किमें कैलकुलेट करा, ए प्लस एच इंटू सिग्मा एफ आई डी आई अपॉन सिग्मा एफ आई। ठीक है, आप वैल्यूज पुट करनी है। हूँ ए की वैल्यू कितनी लिती सी 2750 प्लस एच की वैल्यू कितनी सी 500 इंटू माइनस 35 अपॉन 200। जीरो नाल जीरो होगी कैंसल। ठीक है, देन अपने को कितना आ जाएगा मल्टीप्लाई करके 2662.5। ठीक है, ये अपने को आ जाएगा एक्सपेंडिचर सीगा ना तो रुपीस विच सीगा, तो अपने को मेन कि आ गया 2662.5। ठीक है, इन्हों आप कैलकुलेट कर लिया। दैन नैक्सट स्टैप उन्होंने क्या सी मोड फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो आप मोड फाइंड आउट करा, मोड का फॉर्मूला की होंगे अपने को एल प्लस एफ वन माइनस एफ जीरो अपोन 2f1 माइनस एफ जीरो माइनस एफ टू इंटू एच। ठीक है, हुण क्वेश्चन विच देखो, तुसी चार्ट विच आपां देखदे आं केड़ा f1 है सब तो ज्यादा, जेड़ा भी आ रहा है ना सब तो वड्डा नंबर ओ की अपना होएगा f1। ठीक है, उपर वाला की होएगा f0, नीचे वाला की होएगा f2। ये अपने कोल की आ गया मोड। ठीक है, हुण जेड़ा सब तो वध होएगा ओदी ही लोअर लिमिट लैनी है 1500। ठीक है, तो एच आपां नूं पता है डिफरेंस जेड़ा भी हैगा वो मैं मीन विच भी दस्या सीगा, तो आप वैल्यूज पुट कर देंगे। लोअर लिमिट की वैल्यू कितनी सी 1500 प्लस एफ वन की कितनी वैल्यू सी 40 माइनस 24 एफ जीरो की, तो नीचे कि आ जाएगा 2 इंटू 40 माइनस 24 माइनस 33 इंटू कि 500। ठीक है, तो हूँ कैलकुलेट करा 1500 प्लस नीचे हूँ माइनस करके कि आ जाएगा अपने को 16, दैन नीचे कि आएगा 80 माइनस 24 माइनस 33 इंटू 500। ठीक है, नैक्सट 1500 प्लस अपने को मल्टीप्लाई उपर करके कि आ जाएगा 8000। ठीक है, तो नीचे अपने को कि आ जाएगा माइनस करके 23, दैन 1500 इनू डिवाइड करके कि आ जाएगा 347.8, तो अपन प्लस करके आ जाएगा 1847.8। ये अपना की आ गया मोड।